बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फैसल हिल्स ए ब्लॉक से जी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अपनी कंस्ट्रक्शन साइट के ऊपर इस टाइम मैं मौजूद हूँ। फैसल हिल्स ए ब्लॉक के अंदर जो हमारा डिज़ाइनर हाउस बन रहा है 56-11 नंबर, हम उसके टॉप फ्लोर पे खड़े हुए हैं। ईद के बाद ये हमारी कंस्ट्रक्शन की मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी पहली वीडियो होगी। ईद के बाद बहुत सारे मसाइल का हमें सामना करना पड़ता है। सबसे जो बड़ा मसला ये होता है कि लेबर को वापस लाना। जब लेबर आपकी छुट्टियों पे चली जाती है ना ईद की, तो वापस लाने में जो है आपको बड़ा अहम किरदार अदा करना पड़ता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी लेबर्स आ चुकी हैं, काम बड़ा स्पीड से जारी है। और उसके बाद दूसरा मसला ये था कि डीज़ल की प्राइसेस जो ऊपर जा रही थी, जिसकी वजह से कंस्ट्रक्शन के जो रेट्स हैं वो बहुत ऊपर जा रहे थे और बहुत ज़्यादा लोग परेशान थे जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर से जुड़े हुए हैं। लेकिन हमने कोशिश ये की है कि जी अपनी जो हमारी कंस्ट्रक्शन की स्पीड चल रही थी ना, उसको हम स्लो ना करें। मैं जी कंस्ट्रक्शन के साथ साथ आपके साथ आज अपनी कंस्ट्रक्शन साइट के ऊपर कंस्ट्रक्शन की बातें करूंगा। ये चीज़ें तो एक गिले शिकवे होते रहेंगे, गवर्नमेंट से भी होते रहेंगे, हालात जो हैं चेंज होते रहते हैं, लेकिन हमने परेशान नहीं होना। हमने काम करना है और हमने काम जो है डिलीवर टाइम पे करना है। और जिस साइट के ऊपर मौजूद हूँ ये 56-11 नंबर कंस्ट्रक्शन साइट है। पहले अपने टॉप फ्लोर से आपको हम इसका व्यू करवाते हैं कि जिन लोगों ने 5600 की सीरीज़ में या 5500 की सीरीज़ में अंदर प्लॉट्स परचेज़ किए हुए, आप पहले टॉप फ्लोर से जो है व्यू देखें। ऐसा व्यू मैं कहता हूँ कि इस्लामाबाद के अंदर बहुत कम जो है सोसाइटीज़ के अंदर ऐसा व्यू है। और फैसल हिल्स जैसे कि आप सब लोग को पता है कि एक ग्रोइंग प्रोजेक्ट है और लोग सबसे ज़्यादा जो कंस्ट्रक्शन की अगर पूरे इस्लामाबाद में बात करें ना कि घर सबसे ज़्यादा कहाँ पे बन रहे हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम फैसल हिल्स के अंदर बन रहे हैं। इस टाइम मैं आपको अपनी साइड ये दिखा देता हूँ कि हमारा तकरीबन हमारे लेंटर्स जो हैं वो कंप्लीट हो चुके थे। आज हमारा ममटी का काम हो रहा है। उम्मीद करता हूँ कि आज हमारी ममटी की चुनाई भी इसकी ख़त्म हो जाएगी। फिर इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि इसकी हम प्लस्तर की तरफ जाएँ, बाकी प्लम्बिंग वर्क जो थोड़ा बहुत रहता है वो कंप्लीट करें। लेकिन आप ये देखें, मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि किस तरह सफाई से काम किया जा रहा है। ममटी का आप चुनाई देखें, ये लेबर, मैं आपको इस लेबर का भी तारुफ किसी दिन करवाऊंगा कि हम कैसे एक्सपीरियंस वाले लेबर को जो है कैसे चूज़ करते हैं, कैसे इंटरव्यू होता है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये हमारी लेबर, मैं आपको ये बताऊं कि हम ज़्यादातर लेबर जो है जो चुनाई का काम करते हैं, हम इसको बखर साइड की जो लेबर होती है, हम कोशिश करते हैं कि उस साइड की जो लेबर है वो चुनाई का काम बहुत खूबसूरती से करती है। लोग क्या करते हैं, जब ममटी पे काम आता है ना, चुनाई की जो खूबसूरती है उसको कहते हैं कि जी बस अब जाने दें, क्योंकि अब ये ममटी है, ममटी पे जो इतनी खूबसूरती से काम ना भी किया जाए तो कोई मसला नहीं। लेकिन आप मेरा ये काम देखें, आप ये वॉल्स देखें जो ममटी के साथ में जो सेफ्टी वॉल्स लग रही हैं ना, ये आप देखें कितनी खूबसूरती से इसकी चुनाई की गई है। आप एक एक मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको दिखाने की। तो मैं आपको ये दिखाऊं कि जो इंजीनियर्स जो मेरी वीडियोस देख रहे हैं, जो काम को जानते हैं, वो आपको बताएंगे कि किस लेवल की चुनाई हमारी अल्हम्दुलिल्लाह ममटी के जो काम, ममटी के ऊपर जो हमारे टॉप फ्लोर के ऊपर चुनाई हो रही है। कोई भी ऐसा काम नहीं करता जो अल्हम्दुलिल्लाह एंड्रॉयड प्रॉपर्टीज़ एंड बिल्डर्स जो है इस टाइम फैसल हिल्स के अंदर जो कंस्ट्रक्शन का जो अपना काम है डिलीवर कर रही है। जो लोग भी कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं, आप आएँ, पहले मेरी साइट्स को विज़िट करें, उसके बाद आप सोचें कि आप किस लेवल की कंस्ट्रक्शन करवाना चाह रहे हैं। आप बाकी लोगों की भी साइट्स देखें। एंड्रॉयड प्रॉपर्टीज़ 24 आवर्स कहता है कि हमें मतलब कि इन्विटेशन के बगैर आप आएँ, मेरी साइट्स को विज़िट करें, उसके बाद डिसीजन लें कि आपने काम किस कंपनी से करवाना है, किस तरह का करवाना है। देखिए जी, जिस लेवल का आप काम करवाना चाहेंगे आप उसी लेवल की कंपनी को चूज़ करेंगे। मैं बस इतनी बात आपसे करना चाहूँगा। जो लोग भी अच्छी कंस्ट्रक्शन सर्विसेज चाहते हैं, मेरे बहुत सारे फैसल हिल्स के अंदर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, आपको बोर्ड भी नज़र आएंगे। आप आएँ, पहले देखें, कंस्ट्रक्शन का काम देखें, उसके बाद आप प्रोजेक्ट दें कि आप डिसीजन लें कि हमने कंस्ट्रक्शन का काम किससे करवाना है। तो ये हमारी 56-11 ए ब्लॉक का डिज़ाइनर हाउस जो बनने जा रहा है, उसका ममटी का काम हो रहा है। यहाँ पे एक हम कमरा दे रहे हैं, यहाँ पे एक हम वॉशरूम दे रहे हैं, ताकि सर्वेंट क्वार्टर टाइप भी बना दिया जाए, ताकि फ्यूचर के अंदर जब कोई सर्वेंट को रखते हैं वो टॉप फ्लोर पर अपनी रहायश जो है वो इख्तियार कर सके। तो ये थी जी आज की अपडेट। मज़ीद जो भी इंफॉर्मेशन होगी, हमारे जितने भी प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं उस साइट्स के हवाले से आपको इंशाल्लाह कोशिश करेंगे वक्त के साथ साथ बताते रहे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।